मैं भारत को भारतीयता की मान्यता के आधार पर फिर से खड़ा करना चाहता हूं, उस काम में लगा हूं। अब मैं बताता हूँ कुछ महत्व की बीमारियां जो आपको बहुत तकलीफ देती हैं। सबसे पहले आ जाए, ब्लड प्रेशर हाई है तो रसोई घर में सबसे अच्छी दवा है मेथी का दाना। हाई बीपी के लिए मेथी का दाना सबसे अच्छी दवा, और शुगर के लिए सबसे अच्छी दवा मेथी का दाना। अगर शुगर भी है तो मेथी का दाना सबसे अच्छा। कोलेस्ट्रॉल बढ़ गया तो मेथी का दाना सबसे अच्छा। ट्राइग्लिसराइड बढ़े हैं तो मेथी का दाना सबसे अच्छा। हार्ट में ब्लॉकेज है तो मेथी का दाना सबसे अच्छा। ब्रेन हेमरेज होके चुका है तो मेथी का दाना सबसे अच्छा। ये अकेला मेथी का दाना 70 बीमारियों में काम आता है। इतनी अच्छी दवा। कैसे खाएं मेथी का दाना? खाने का तरीका है, आधा चम्मच मेथी का दाना 1 गिलास पानी में रात को डाल दो, रात भर पानी को रखो, सवेरे उठ के पानी को पी लो, मेथी दाने को चबा के खा लो। ये तरीका सबसे अच्छा। मेथी के दाने को आप कभी मत भूलो, बहुत अद्भुत है ये। अच्छी से अच्छी, खराब से खराब बीमारी दोनों में ही काम आता है। जैसे घुटने का दर्द है, मेथी का दाना बहुत अच्छा। कमर का दर्द है, मेथी का दाना बहुत अच्छा। कंधे का दर्द है, मेथी का दाना बहुत अच्छा। जोड़ों का दर्द है, मेथी का दाना बहुत अच्छा। सिर में दर्द है, मेथी का दाना बहुत अच्छा। आधे सिर में दर्द है, माइग्रेन, मेथी का दाना बहुत अच्छा। बहुत अद्भुत है मेथी का दाना। वात में और कफ में, वात में 80 बीमारियां, कफ में 20 बीमारियां बड़े आराम से ठीक होती है मेथी के दाने से। मुझे बहुत बार ये समझ में आता है कि हमारे बुजुर्गों ने मेथी के दाने को हर अचार में क्यों डलवाया, क्योंकि ये सबसे अच्छी दवा है। इसलिए बिना मेथी दाने के अचार नहीं बनता, और जिस अचार में मेथी दाना पड़ गया वो अचार नहीं रहता, वो दवा है। कान में दर्द होता है, मेथी का दाना खिलाओ, कान का दर्द ठीक करेगा। आंखों में तकलीफ है, मेथी का दाना खिलाओ, आंखों की तकलीफ। मैंने बताया ना, 70 से 100 बीमारियों में अद्भुत काम आता है। दोस्तों, सबसे पहले तो चैनल सब्सक्राइब करें, फिर लाइक, कमेंट और शेयर करें। और हाँ, हमारा एंड्रॉयड ऐप डाउनलोड करना ना भूलें।